Yes, friends, in our last video we discussed about letters and we understood how to write letters, so placing orders and how to cancel the order like that. In today's video we will discuss about the letters for making inquiries, as you may see in the screen. So while making inquiry, if you are inquiring about some quotes, some rates, charges, etc., you may write letter or letters to the firm manager or the director of particular thing, and you may derive or you may inquire about the terms and conditions, durations, timing, etc. To see the question, if you have the question like that, you are Akshay Akshita of 123 ITI Road, Nandol. Address is already given in the question, so you may put the same. You are interested in doing a short term computer programming. So यहाँ आपका जो course है वो short term computer programming. During your summer vacation, timing is also given. ये summer vacation दौरान आपको programming करनी है. Write a letter to the director. तो यहाँ director को आपने letter address करना है. Computer World, ये institute का नाम है. They were inquiring about the duration of such a course and terms and conditions for the admission. तो ये हमारे पास एक question है, तो हम इस question को base बना करके एक letter लिखेंगे और inquiry करेंगे about all these things. Let's start. On the basis of reading the question we have already read, so let's start writing the letter for inquiry. Format will be the same as we have written in our last video. Towards the left hand side की तरफ सबसे पहले आप लिखेंगे sender's address. Sender's address वहाँ पे दिया हुआ था कि आप कौन हैं, कहाँ पे रह रहे हैं, तो आप simply लिखेंगे. Name mention नहीं करना है, तो आप सीधा address लिखेंगे. Address वहाँ पे दिया हुआ था 123 ITI Road, Narnol, and district Mahindagarh. So you may put simply Mahindagarh, or you may write district also. If pin code is also available, so you may also write the same. Then the point number second, that is date. So you may also write date of the day, same day in on which you are writing. Suppose you are writing on 1st June, then you will write 1st June and the year also mentioned here, 2020. Then you will leave a few line blank if lines are available, as paper is blank, so we will leave some space. Then come the address of addressee or the receiver's address. Receiver का address हम डालना है, तो यहाँ पे receiver का address आपका हो जाएगा the director को हम यहाँ पे कर सकते हैं. तो you may write the director, जो भी उस computer center का नाम था, institute का नाम था, तो उसका नाम था, आपको question पे ध्यान होगा कि Computer World. Computer World, address था Rewari. Then comes to the subject, and your subject will be your info, like that information. Information about short term there will be hyphen course in computer programming. So this is your subject. Then comes to the salutation. You will write, sir, don't forget
we are not to put any comma or full stop after sir or anywhere in the address, as you have seen here. कोई एड्रेस में हमने कॉमा या फुल स्टॉप नहीं लगाना है. नाउ यू मे स्टार्ट द बॉडी ऑफ द लेटर. जो बॉडी ऑफ द लेटर आप उसको स्टार्ट कर सकते हैं. लेट्स स्टार्ट. स्टार्ट करेंगे, ये बेसिकली लिखे जाते हैं जब आप कोई अखबार में एडवर्टीजमेंट पढ़ते हैं कि अगर कोई इनवाइट इन्विटेशन मांगता है, एप्लीकेशन मांगता है, उसके रेफरेंस में आप लोग ये लिखते हैं. तो आप सिंपली स्टार्ट कर सकते हैं सर लिखने के बाद में प्लीज refer to your advertisement, क्योंकि हम ये एडवर्टीजमेंट लिख देख करके ही तो अप्लाई करते हैं. प्लीज रेफर टू योर एडवर्टीजमेंट पब्लिश्ड, जिस डेट को पब्लिश होती है, जिस अखबार में न्यूज़पेपर में पब्लिश होता है उसका नाम हम डाल सकते हैं पब्लिश्ड इन द हिंदू, ये न्यूज़पेपर का नाम रहेगा. और जिस डेट को आया था तो बैक डेट में होती नॉर्मली, तो हम यहाँ डेटेड करके जो भी बैक डेट है, मान लीजिए आप 1 जून को कर रहे हो तो इसका मतलब पहले ही आपको 31 मई को या फिर उससे भी पहले मिल सकता है. तो आप यहाँ पे कर सकते हैं डेट मे बी 28 मई 2020 यू में राइट हियर रिगार्डिंग जो भी कोर्सेज बताए गए थे उसके अकॉर्डिंग रिगार्डिंग जो भी कोर्सेज वहाँ पे हैं, तो वेरियस कोर्स है या एक दो कोर्स जितने भी अवेलेबल है वहाँ पे इन कंप्यूटर, तो आपको कंप्यूटर में इंटरेस्ट है, आप सिर्फ कंप्यूटर की बात करेंगे, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग जैसे कम्युनिकेशन में दिया हुआ था, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग ऑर्गेनाइज्ड, अगर कोई इंस्टीट्यूट से ऑर्गेनाइज करता है, ऑर्गेनाइज्ड बाय योर इंस्टीट्यूशन, तो लाइक दैट यू मे स्टार्ट लाइक दैट. नाउ यू मे गिव योर पर्सनल डिटेल्स अबाउट योर एकेडमिक. आप कह सकते हैं कि स्पेशली ये 12th क्लास के एग्जाम्स ओवर होने के बाद में लोग शॉर्ट कोर्सेज स्किप करते हैं, तो अगर आप इस तरह के हैं तो आप लिख सकते हैं उसमें आई एम ए 12th क्लास पास्ट है और यू हैव टेकन एग्जाम और यू आर अपीयरिंग, तो अपीयरिंग भी आप कह सकते हैं appearing in the annual examination or annual exam, you may write in short or you may write full examination. Which are ऑन एट प्रेजेंट, एग्जाम चल रहे होते हैं, एग्जाम फिनिश होने वाले हैं, हो चुके होते हैं, उसी के दौरान मेन ये कोर्सेज किए जाते हैं शॉर्ट टर्म कोर्सेज. तो हम उसका लिखेंगे आई शैल बी, कब आप फ्री होंगे, आई शैल बी फ्री, जैसे आपके एग्जाम और होते हैं आप फ्री हो जाते हैं, या तो आप हो चुके हैं या फिर हो जाएंगे. जैसे हमें पता है कि कुछ एक स्ट्रीम के एग्जाम पूरे हो चुके हैं लेकिन कॉमर्स स्ट्रीम आर्ट्स स्ट्रीम के एग्जाम कुछ बाकी हैं, तो अपीयरिंग ही कहलाएंगे. तो विद इन 20 डेज में हो सकता है वो फ्री हो जाए, तो विद इन 20 डेज आप अपनी कंडीशन बता सकते हैं कि आप कितना इंटरेस्टेड हैं. आई एम वेरी ईगर, आप ईगर ले सकते हो उसमें, उत्सुक कह सकते हैं अपने आपको, ईगर टू ज्वाइन
सम शॉर्ट टर्म, ये विशेष आप लिखेंगे शॉर्ट टर्म, और जिस फील्ड में आपका इंटरेस्ट है तो उसका नाम मेन से करते हैं शॉर्ट टर्म कोर्स इन कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। कितना आपको उसका ड्यूरेशन चाहिए आप उसको मेंशन कर सकते हैं, क्या स्पेन होना चाहिए उसका, आप स्पेनिंग बता सकते हैं उसमें ओवर 1 to 2 month, इतनी ही आपको हॉलीडेज मिल पाती है 2 month। उस बाद आप मेंशन करेंगे कि आप किस तरह से, अगर कोई इंफॉर्मेशन मिलती है तो आप किस तरह से उनको थैंक करना पसंद करेंगे। तो इट शैल बी एप्रिशिएटेड, ये बात जो है अप्रिशिएट की जाएगी, प्रशंसा की जाएगी इफ, कि अगर आप हमें इंफॉर्मेशन देते हैं, इफ यू काइंडली लेट मी हैव द फॉलोइंग, जो भी इंफॉर्मेशन आप चाहिए उसमें आप डाल सकते हैं द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन का एस ना लिखें, क्योंकि इंफॉर्मेशन इज ऑलवेज यूज इन सिंगुलर फॉर्म, तो इंफॉर्मेशन सिंगुलर ही रहती है, तो उसमें हमेशा माइंड करें कि इंफॉर्मेशन ही लिखनी है आपने। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए 1, 2, 3, आप उसको न्यूमेरिक देकर के, स्टार देकर के, किसी भी तरह से ले सकते हैं। तो आप क्या पूछ जाते हैं, बेसिकली आप पूछेंगे ड्यूरेशन, ड्यूरेशन टाइमिंग एंड फी ऑफ द कोर्स। आपको ये मेन चीजें हैं जो चाहिए होती है, कि आपको ड्यूरेशन चाहिए, टाइमिंग चाहिए और फी, मोस्ट इंपॉर्टेंट फी चाहिए आपको ऑफ द कोर्स। आप अगर और भी पॉइंट देना चाहें तो आप उसमें दे सकते हैं कि किस इंस्टीट्यूट से एफिलिएटेड या रिकॉग्निशन इसकी है, तो आप पूछ सकते हैं उसको। कुछ एक लोकल भी चल रहे होते हैं, तो अगर आपको किसी एफिलिएटेड से करना है तो आप रिकॉग्निशन या एफिलिएशन वर्ड यूज कर सकते हैं। फ्रेंचाइजी भी ली होती है, तो आप रिफ्लेशन के बारे में पूछ सकते हैं, क्या उनके पास पर्सनल फैसिलिटी है या नहीं है, कुछ और हिडन टर्म्स एंड कंडीशंस तो नहीं है, तो आप वो भी मैं पूछ सकते हैं उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है इनकी। चाहो तो आप अदर वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं कि अदर टर्म्स एंड कंडीशन, अगर उनकी हो तो आप पूछ सकते हैं। अगर और भी आपको कुछ क्वेश्चन पूछने हो, फिर हम पूछ चुके हैं ऑलरेडी, इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन आपके ज़्यादा हो सकते हैं, इट डिफर मैन टू मैन, तो लास्ट में हम एक नॉट डालेंगे एंड अर्ली रिप्लाई हम चाहते हैं उनसे विल बी appreciated then हम उसको सब्सक्रिप्शन डाल सकते हैं, थैंकिंग यू वगैरह वर्ड लिख सकते हैं। बेसिकली हम लिखते हैं थैंकिंग यू देन योर्स, इफ यू आर राइटिंग टू सम डिग्निटरी वी नो वेरी वेल वी आर टू राइट योर्स फेथफुली देन योर साइन, साइन एज पर गिवन इन द क्वेश्चन पेपर वहाँ पे। If you are male, you will write Akshay, then your proper name, and after that, if you have some designation, you may write it, otherwise, need not write. You are a student, so need not write any designation for that purpose. So this is how we can write a letter for inquiry. We may take one more example of the same
See the question. Question is given here. You are interested in doing a short-term course in public speaking for your personality enrichment during your summer vacation. Write a letter to the director, personal care, University Road, Mandragat, inquiring about the duration of such a course and the terms and conditions for the admission. So now you have a question like that. So how you will write? I have already written this letter for saving the time. See, sender's address is not given. First point, sender's address is not given here. So you may fabricate yourself. There is no problem at all. Sometimes it happens. कई बार क्वेश्चन नहीं मिलेगा आपको, तो उसको तो आपको फैब्रिकेट करना पड़ेगा. तो यहाँ पे हमने लास्ट में जो फैब्रिकेट किया था वही हमने यहाँ पे भी रिटर्न कर लिया है. 123 ITI रोड, नारनौल, महेंद्रगढ़, डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़. डेट इज गिवन हियर 1 June 2020. देन यू आर राइटिंग टू द डायरेक्टर, पर्सनल केयर, द नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट, पर्सनल केयर, एंड द एड्रेस इज यूनिवर्सिटी रोड, महेंद्रगढ़. देन कम टू द सब्जेक्ट, एंड योर सब्जेक्ट इज लाइक इन्फॉर्मेशन अबाउट पर्सनैलिटी इनरिचमेंट कोर्स. तो आप पर्सनैलिटी इनरिचमेंट कोर्स के लिए इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, आप इंक्वायरी करें या इन्फॉर्मेशन मांगे, द थिंग्स आर सेम, बात एक ही होती है. तो यू मे स्टार्ट इट लाइक दैट. तो आपको किसी न किसी तरह से पता चलता है कि कोई इंस्टीट्यूट काम कर रहा है, उसने प्रोग्राम्स निकाले हैं, कोर्सेस हो रहे हैं वहाँ पे. तो आप देखिए सैल्यूटेशन के यहाँ पे है, कोई कॉमा या फुलस्टॉप नहीं लगाया है एज पर द पैटर्न ऑफ फॉर्मेट. तो आई लर्न दैट योर इंस्टीट्यूट रन्स ए शॉर्ट टर्म कोर्स इन पब्लिक स्पीकिंग फॉर पर्सनैलिटी इनरिचमेंट. तो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए कोई प्रोग्राम चलाया हुआ है ड्यूरिंग समर वेकेशन, और आप इंटरेस्टेड हैं तो आई एम वेरी मच इंटरेस्टेड टू ज्वाइन इट. जैसे कि आप लिख रहे हैं तो बेसिकली यू आर जो इंटरेस्टेड. आई हैव टेकन द एग्जाम ऑफ 12 रिसेंटली या फिर फ्रॉम CBSE दिस ईयर. तो आप दिस ईयर लिख रहे हैं तो नीड नॉट राइट रिसेंटली, यू मे कट इट फ्रॉम ईयर, कभी तो काट सकते हैं, कोई खास बात नहीं है. फ्रॉम CBSE दिस ईयर. तो आप इस दो या तीन पैराग्राफ में इसको डिवाइड कर सकते हैं. बेसिकली वी डिवाइड इट इंटू थ्री पैराज. तो पैरा नंबर सेकेंड इन विच यू विल प्रोवाइड योर पर्सनल डिटेल्स. तो आई वॉज अ कीन पार्टिसिपेंट. अगर आप पहले भी पार्टिसिपेंट करते रहे पार्टिसिपेट, तो आप कह सकते हैं आई वॉज द कीन पार्टिसिपेंट इन एक्स्ट्रा करिकुलर, जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज होती हैं स्कूल्स में, लाइक स्पीचेज, डिबेट्स, ड्रामाज एट्सेट्रा एट स्कूल लेवल. एंड और अगर आपने कुछ एक प्राइज जीते तो आप मेंशन कर सकते हैं टू मेक योर सेल्फ इम्प्रेसिव. आई वन मैनी प्राइजेज इन डिबेट्स एट स्कूल लेवल ऑल्सो, स्टेट लेवल ऑल्सो. तो यू आप इस तरह की बात इसमें कह सकते हैं. नाउ स्टार्ट द थर्ड पैराग्राफ. इसमें आप रिक्वेस्ट करते हैं सर कि प्लीज लेट मी नो द डिटेल रिगार्डिंग द ड्यूरेशन. द सेम थिंग आर देयर, ड्यूरेशन, टाइमिंग, यू मैं अंडरलाइन दैम जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड. आई एम अंडरलाइनिंग दैम, ड्यूरेशन, टाइमिंग एट्सेट्रा. तो आप इस चीज़ के लिए पूछ सकते हैं, देयर इज लैक ऑफ स्पेस, तो आई हैव रिटन इट ऑन द नेक्स्ट पेज. तो लेट मी टर्न द पेज प्लीज. सी द लास्ट, लेट मी जस्ट नाउ सी द लास्ट पैराग्राफ ऑफ द एप्लीकेशन लेटर. तो यू ऑल्सो वॉन्ट ए कॉपी ऑफ प्रोस्पेक्टस, में प्लीज भी मेल, आपको वो भी मेल किए जाएँ तो आप उसके लिए भी कह सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं. नाउ इट्स अप टू देम whether they send you or not. At your earliest, तो जैसे उन्हें समय मिलेगा आपको तुरंत मेल करेंगे. एन अर्ली रिप्लाई विल ग्रेटली बी अप्रिशिएटेड. तो आप अप्रिशिएट करेंगे अगर आप अर्ली रिप्लाई आता है तो. टू इनेबल मी टू डिसाइड अबाउट द कोर्स, देन द सेम थिंग्स आर योर्स फेथफुली, यू मे राइट योर साइन, देन योर नेम. डेजिग्नेशन इज नॉट अवेलेबल सो लीव इट, देयर इज नो नीड ऑफ राइटिंग. यस, द क्वेश्चन इज ऑलरेडी written on the sheet. So now we are writing other type of letters. This is the letter of complaints. When we purchase something and we found it defective, or there is some problem with the product that you have bought some time ago, so you may write complaining letters. Or the order that has been sent to you is troublesome,
you may complain against all these things. So here we have some problem with the product. Let's read the question. You are asked living at, your address is given here, Adarsh Colony, New Delhi. You purchase a color television. यहाँ पे आपका जो product है वो है color television from LG showroom. Showroom का नाम दिया हुआ है New Delhi. Address आपका last one, timing बताई गई आपको. और now it has developed some defects. अब इसमें कुछ defects आ गए हैं. अब आप क्या करेंगे, write letter to the dealer, जो भी dealer था उसका, LG showroom का manager है या owner है. Complaining about the same problem, यानी कि जो defect आ गया उसके बारे में हम इसमें लिखेंगे. एंड रिक्वेस्टिंग हिम टू अटेंड टू इट एट द अर्लीस्ट, और रिक्वेस्ट करेंगे कि उसे अर्लियर एट द अर्लीस्ट में इसको अटेंड करें. लेट्स स्टार्ट. द प्रोसेस इज सेम, यू नो वेरी वेल द प्रोसेस इज क्वाइट सेम. द फर्स्ट पॉइंट इज सेंड अस एड्रेस. आई एम रिपीटिंग अगेन एंड अगेन सो दैट यू मे मेमोराइज इट, और यू कैन रिपीट इन द एग्जाम टू गेट गुड मार्क्स. द फॉर्मेट इज सेम, सेंड अस एड्रेस. आपका एड्रेस था 12/15 आदर्श कॉलोनी एंड द सिटी वॉज न्यू दिल्ली. तो दैट्स हाउ यू कैन राइट योर सेंडर्स एड्रेस. वन पॉइंट इज क्लियर. देन डेट, डेट दैट इज 1st June. तो यू मे राइट 1st June 2020 like that. Then after leaving space you may come to the receiver's address or address of the address, जिसको address किया जाना उसका नाम आप लिखेंगे. तो यहाँ पे आपको LG showroom के manager को या firm को आप लिख रहे हैं, तो dealer हमने कहा है तो हम firm को लिख सकते हैं. और जो firm के नाम्स होते हैं वो मेसर से start होते हैं, तो हम इस तरह से use करते हैं. देखिए ध्यान से, अगर manager लिखते तो ये जरूरत नहीं थी. अगर हम फर्म को लिख रहे हैं तो हम मेसर्स में इस तरह से मेसर्स लिखते हैं. मिस्टर का प्लूरल होता है मेसर्स. तो जिस भी नाम से वो कंपनी थी एलजी शोरूम चलता है, तो आप उसका नाम मेंशन कर सकते हैं. मेसर इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं बेसिकली, लाइक दैट. तो ये आपने इलेक्ट्रॉनिक्स का नाम डाला, जो भी उसका एड्रेस है, एलजी शोरूम है या जो भी उसका एड्रेस होता है, बाजार है जहाँ भी, तो आप ओल्ड बाजार भी कह सकते हैं, मे बी ओल्ड बाजार रोड, अवॉइड द कॉमा. एंड देन कम टू द सिटी. द सिटी इज बेसिकली न्यू दिल्ली. इफ इट इज नॉट परचेज फ्रॉम एनीवेयर एल्स, इफ इज ऑलरेडी गिवन देन यू मेंशन द सेम. Otherwise, you may fabricate with your own wish, no problem at all. So here we have written New Delhi. Then come to the subject, and the subject is you may complain, you may replace it, or you may complain about the defective, or you may write replacement. आप चाहे तो रिप्लेसमेंट भी लिख सकते हैं, कई बार रिप्लेस किया जाता है अगर गारंटी वारंटी होती है तो. यहां हम रिप्लेसमेंट कर देते हैं. रिप्लेसमेंट ऑफ द डिफेक्टिव कलर टीवी. इन शॉर्ट यू मे राइट टीवी और टेलीविजन इफ यू लाइक. Now your subject is clear. Then come to the solution. Now remind the format. अगर आपने receiver's address में messers को address किया है, तो आपका salutation plural में होगा. इसमें आप sir नहीं लिखेंगे बल्कि sirs यहाँ पे लिखा जाएगा. और अगर आपको clear है कि वो female है, तो आप उसमें madams लिख सकते हैं. Otherwise यही काफी है. आप इसमें sirs लिख सकते हैं. Now you may start your letter. Basically आपने जब खरीदा है उसको आप mention करेंगे. आप simply start कर सकते हैं इसको. I bought या purchased. अब यहाँ पे LG showroom है, तो आपने LG का ही TV लिया है, तो हम यहाँ पे
एन यूज करेंगे। थोड़ा डाउट होगा आपको कि एन क्यों, क्योंकि एलजी है इसलिए एन लगाना पड़ेगा आपको। आर्टिकल आपने पढ़े होंगे ना, एन एलजी कॉलर टेलीविजन फ्रॉम योर शोरूम मेंशन हो सकती कि एलजी है तो एलजी का ही बात करते हैं। आगे कैश मेमो आपको पता होता है कि क्या होते हैं, सॉरी अगेंस्ट ही एन है, अगेंस्ट कैश मेमो होता है बिल नंबर, सॉरी कैश मेमो होता है बिल नंबर आपका, जो भी आपकी बिलिंग पे नंबर डाले होते हैं वो आपके कैश मेमो नंबर होते हैं, आप उसमें लिख सकते हैं, आप मेंशन कर सकते हैं उसको फॉर द बेटर रिमाइंडर। अगर कंप्यूटराइज भी सिस्टम है तो ज़्यादा ईजी रहता है। डेटेड जो भी डेटेड थी आपके बैंक में, आपने एक महीने पहले 15 दिन पहले जो परचेज किया है उसका आप डेट मेंशन कर सकते हैं, जो भी आपकी डेट रही हो, आप 17th में लिख दें, 20th में लिख दें, आप 1st में लिख दें, लास्ट मंथ ही हो सकता है, कुछ भी आप डेट मेंशन कर सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड अब आप अपना रिग्रेट अपना दुख व्यक्त करें, टू इन्फॉर्म तो आप इन्फॉर्म करते बड़े दुख व्यक्त कर रहे हैं किस तरह का प्रोडक्ट था और किस तरह की वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। आई रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू दैट द सेट सेट या जो भी आपका पीस है प्रोडक्ट है इज नॉट वर्किंग properly to the great, आप दुख व्यक्त करें तो जिसमें सोरो कुछ तो लिखेंगे, देर में भी मैनी वेज टू राइट लाइक दिस। कई बार फैमिली में एंग्जाइटी का माहौल क्रिएट हो जाता है, टीवी कुछ इस तरह की चीज़ होती है, स्पेशली लॉकडाउन चल रहा है और टीवी आपको ख़राब हो जाए, यू कैन अंडरस्टैंड बेटर कि टीवी की इम्पोर्टेंस क्या है, तो आप तुरंत और किस दुख से लिखेंगे, उसी तरह की फीलिंग्स आ जाती है। तो घर में सभी लोग दुखी होंगे अगर टीवी इस कंडीशन में ख़राब या डिफेक्टिव आ जाता है। तो प्रॉब्लम क्या है, आप उस प्रॉब्लम को मेंशन करते हैं, लेट्स मेंशन अ प्रॉब्लम। बेसिकली टीवी में क्या प्रॉब्लम हो सकती है, साउंड ठीक से नहीं आती है, साउंड सिस्टम ही डिफेक्टिव है, साउंड क्लियर नहीं है, और ये टीवी में साउंड क्लियर ना हो तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। एंड जो भी प्रॉब्लम है, जो वॉल्यूम है, कई बार देखा जाता है कि जो वॉल्यूम है वो फ्लक्चुएट करती है, अप डाउन रहती है, तो वॉल्यूम की भी आप कंप्लेन कर सकते हैं रियल में अगर हो तो, और नहीं हो तो भी हमने ये लिखना है क्योंकि कुछ तो प्रॉब्लम आप डालेंगे ही। तो जो वॉल्यूम फ्लक्चुएटिंग करती है, की फ्लक्चुएटिंग बार बार कम ज़्यादा हो सकती है, ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। टच करने पे हो सकता है या फिर ऑटोमेटिकली भी प्रॉब्लम्स कई बार इनबिल्ट या मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की वजह से हो सकती है। सेकंड थिंग आती है पिक्चर, तो पिक्चर में भी प्रॉब्लम हो सकती है, जो पिक्चर है वो उसके बारे में आप बता सकते हैं कि किस तरह से प्रॉब्लम क्रिएट करती है, ओवरलैप करती है या क्या परेशानी है, वो पिक्चर है वो आल्सो चेंज करती है, ब्लर्ड हो जाती है या फिर टर्न करती है ब्लैक टू वाइट, पिक्चर वो चेंजेस करती है। आप कह सकते हैं कि भी ब्लैक और कभी वो चेंज होकर के वाइट भी हो सकती है, इस तरह प्रॉब्लम आप उसमें मेंशन कर सकते हैं। लैंग्वेज की देखेंगे तो फ्रॉम टाइम टू
प्रॉब्लम को लैंग्वेज में लिखना बड़ा इंपॉर्टेंट है. द सेट, अगर वारंटी में तो आप इशू कर सकते हैं. द सेट इज स्टिल अंडर वारंटी. गारंटी और वारंटी दो अलग चीज़ होती है. गारंटी में चीज़ रिप्लेस कर दी जाती, चेंज की जाती है, वारंटी में उसको रिपेयर कर दिया जाता है. तो वारंटी है उसकी. एंड अब आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप इन प्रॉब्लम को अटेंड करें तुरंत, एज सून पॉसिबल या एट द अर्लीस्ट हम लिखते हैं. एक ही बात, एज सून एज या एट द अर्लीस्ट, इस प्रकार वर्ड से आप से पैराग्राफ को नोट दे सकते हैं, फिनिश कर सकते हैं. लास्ट में बस एक बार और से होपफुली एक रिक्वेस्ट कर दी जाती है. तो फिर से आई होप यू विल सॉल्व द प्रॉब्लम एंड प्रोवाइड अस ए न्यू सेट. तो आप न्यू सेट के लिए कर सकते हैं. और अगर लास्ट प्रॉब्लम होता है तो लास्ट में आप कह सकते हैं, कंज्यूमर कोर्ट की भी बात आप कह सकते हैं. वैसे मेंशन करना ठीक नहीं होता, वो लास्ट मोमेंट के लिए होता है. हॉपिंग फॉर प्रॉम्प्ट तुरंत एक्शन करने की ऐसा हम उम्मीद करते हैं. देन द थिंग्स आर सेम. थैंकिंग यू. आप मेंशन कर सकते हैं फिर योर्स के साथ आप लिखते हैं फेथफुली. अगर आप डिग्निटरी को लिखते हैं पता ही आप लोगों, योर्स ट्रूली या फेथफुली हम लोग मेंशन करते हैं. देन कम टू द साइन ड्यू टू लैक ऑफ स्पेस आई एम पुटिंग हियर साइन एंड नेम. प्रॉपर नेम ऑफ योर्स इज ऑब्लिगेटरी. तो इन दिस वे यू मे राइट द लेटर, यू मे टेक द स्नैपशॉट इन पार्ट्स इफ इट इज पॉसिबल, और यू मे राइट इन योर नोटबुक. यस, वी मे टेक वन मोर एग्जाम्पल फॉर योर बेटर अंडरस्टैंडिंग. कंप्लेन अबाउट रेफ्रिजरेटर, ये हमने अभी टीवी के बारे में किया था, अभी हम रेफ्रिजरेटर के बारे में भी कर सकते हैं. तो आई हैव ऑलरेडी रिटन द पेज फॉर सेविंग द टाइम ऑफ योर्स एंड मी टू. तो क्वेश्चन इज गिवन हियर, यू परचेज ए फ्रॉस्ट फ्री सैमसंग रेफ्रिजरेटर ऑफ 265 लीटर्स फ्रॉम लिविंग स्टाइल, द नेम ऑफ द शोरूम सी आर दास मार्केट एड्रेस कोलकाता. हैविंग यूज फॉर ए मंथ यू फाउंड दैट द फ्रीजिंग सेक्शन ऑफ द रेफ्रिजरेटर हैज स्टॉप वर्किंग. तो आपने पाया कि वो वर्किंग करना स्टॉप कर देता है. Write letter to the sales manager of the firm complaining about it. तो आपको yes, तो ये था आपका question. तो now you may start writing. The things are same. Copy करने question आ गए, आप खुद भी लिख सकते हैं इसको. First of all, send us address. Already given or if not given, fabricate it. तो आप उसको fabricate कर सकते हैं. House number, then street number, colony and the city. Then comes to the date. See, on which day you are writing. Then the address, the sales manager, you are writing to the sales manager. Living style, the name of the showroom. Sierra's market address and the city, Kolkata. Then comes to the subject and your subject is
रिप्लेसमेंट ऑफ डिफेक्टिव रेफ्रिजरेटर। तो आप रेफ्रिजरेटर लिख दें तो रेफ्रिजरेटर के ही बारे में ही लिखा जाएगा। तो वैसे तो लगभग फर्स्ट और लास्ट वाला सेम रहता है, फिर भी जो प्रॉब्लम्स है वो सभी गैजेट्स की अपनी अलग अलग होती है, तो उसे एक बार सभी की पढ़ लें ताकि लास्ट में आपको प्रॉब्लम ना हो। तो हम इसको लिख सकते हैं सिंपली सेम है, आप देख सकते हैं कि सैल्यूटेशन आपका हो गया। आई परचेज ए फ्रॉस्टी 265 लीटर सैमसंग रेफ्रिजरेटर, क्वेश्चन में गिवन है, फ्रॉम लिविंग स्टाइल लास्ट मंथ, वाइड योर रिसिप्ट नंबर, रिसिप्ट नंबर या बिल कैश में आपको मिलता है तो आप उसका मेंशन करेंगे, डेटेड जो भी डेट है 18 अप्रैल यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप कोई भी डेट पीछे मेंशन कर सकते हैं, जितनी वारंटी है उसके उसके अंडर आप क्लेम कर सकते हैं। तो हैविंग यूज इट फॉर अबाउट ए मंथ आई फाइंड दैट द फ्रीजिंग सेक्शन ऑफ द रेफ्रिजरेटर इज नॉट वर्किंग एट ऑल। तो फ्रीजिंग सेक्शन वहाँ पर काम नहीं कर रहा है, जो फ्रीजर बॉक्स होता है आपका वो काम नहीं करता, आइस वो नहीं मैनेज कर पाता है, तो दिस इज प्रॉब्लम इन रेफ्रिजरेटर। तो यहाँ पे आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आई देयरफॉर रिक्वेस्ट यू टू रिप्लेस द पीस विद ए न्यू वन, द रेफ्रिजरेटर हैज बीन गिवन ए 2 ईयर वारंटी, क्योंकि वारंटी दी गई थी इसमें, आप देखते हैं 2 ईयर वारंटी यहाँ पे मैंने लिखा है, अगेंस्ट एनी टेक्निकल फॉल्ट, कोई भी टेक्निकल फॉल्ट होता है तो उसमें गारंटी मिलती है आपको। और इन द लास्ट आई होप यू विल डू द नीडफुल एज अर्ली एज पॉसिबल। तो देर आर मेनी वे टू राइट द सेम थिंग, तो आप किसी तरह से जितनी आपकी राइटिंग स्किल ठीक है आप उसको लिख सकते हैं। तो एज अर्ली एज पॉसिबल हमने लिखा है यहाँ पे, एज सून एज पॉसिबल भी आप लिख सकते थे, बिकॉज विदाउट फ्रीजिंग सेक्शन द रेफ्रिजरेटर इज ऑफ नो यूज, आप क्योंकि बिना फ्रीजिंग सेक्शन के रेफ्रिजरेटर की कोई वैल्यू नहीं होती। तो दिस इज द ब्रीफ कंप्लेंट टू द सेल्समैन, देन यू विल राइट योर सब्सक्रिप्शन थैंकिंग यू एंड योर्स फेथफुली, दिस इज डन ड्यू टू द लैक ऑफ स्पेस, अदरवाइज आई वुड हैव टू चेंज द पेज, आई होप यू आर गेटिंग इट। यू मे राइट जस्ट बिलो इट इफ यू हैव द स्पेस, योर्स फेथफुली, देन योर नेम साइन फर्स्ट एंड देन योर प्रॉपर नेम, क्लियर। इन दिस वे यू कैन फिनिश, यू कैन राइट लेटर ऑफ कंप्लेंट इजीली। आई होप यू हैव अंडरस्टूड, फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग ट्राई टू गो थ्रू द वीडियो ट्वाइस एट लीस्ट, दैट्स ऑल फॉर टुडे, वी विल डिस्कस अदर काइंड्स ऑफ लेटर्स इन आवर नेक्स्ट वीडियो, टिल देन स्टे होम स्टे सेफ, थैंक यू।